उनकी छोटी सी बातें दिल को छू सी गई। मेरी सारी बेचैनियां थोड़ी कम हो गई। ऊपर वाली बर्थ पे एक छोटा बच्चा सोया, सपनों में मुस्कुराता जैसे उसने चांद को छू लिया। उसकी माँ धीरे धीरे उसके बाल सहलाती, खुद जागती रहती लेकिन उसको चैन से सुलाती। उस पल मुझे अपनी माँ बहुत ज्यादा याद आई। कैसे मेरी हर तकलीफ में वो सारी रात जग जाती। ट्रेन हर छोटी स्टेशन पे कुछ पल को रुकती थी। कुछ चेहरे उतर जाते, कुछ नई कहानी चढ़ती। एक लड़की कानों में धीमा गाना सुनती थी, लेकिन उसकी आंखों में थोड़ी उदासी रहती थी। शायद उसका भी कोई पीछे कहीं छूटा था, या फिर उसका सपना उससे थोड़ा रूठा था। रात और गहरी होती ही सब धीरे धीरे सोए, लेकिन मेरी आंखों में लाखों सवाल थे खोए। क्या सच में सपनों की खातिर घर छोड़ना पड़ता है? क्या हर बड़े इंसान का दिल पहले टूटता है? फिर ट्रेन की आवाजों में एक जवाब सा आया, जो डर से आगे निकले उसी ने इतिहास बनाया। सुबह की पहली धूप ने जब चेहरा छू लिया, पूरा आसमां जैसे सोने सा चमक गया। हर खेत दूर दूर तक बहुत खूबसूरत लगते, और छोटे छोटे गांव भी दिल के करीब लगते। एक स्टेशन पर बच्चे स्कूल जाते दिखते थे, उनके मासूम चेहरों में हम अपने दिन लिखते थे। बूढ़े बाबा करते वक्त मुझसे इतना कोने, सपनों का पकड़ कर रखना, हालात चाहे जैसे हो। मैंने मुस्कुरा कर उनको धीरे से सलाम किया, उनकी बातों को दिल में हमेशा के लिए रख लिया। अब ट्रेन शहर के अंदर धीरे धीरे आ रही थी, नई जिंदगी की हलचल मुझको पास बुला रही थी। ऊंची ऊंची बिल्डिंग थी और भागती सड़कें, हर इंसान जैसे अपनी मंजिल की ओर दौड़े। मैंने अपना बैग उठाया और नीचे उतर आया। दिल में थोड़ा डर था पर उम्मीदों को सजाया। शहर नया था लेकिन सपने वही पुराने थे, माँ की दुआओं वाले वो छोटे से तराने थे। मैंने खुद से वादा किया, कभी हार नहीं मानूंगा, चाहे कितनी मुश्किल हो फिर भी आगे जाऊंगा। क्योंकि हर लंबा सफर एक दिन पूरा होता। हर रोता हुआ इंसान फिर से हंसता होता। मैं भी खिड़की के पास अपना बैग लिए बैठा, कुछ अधूरे ख्वाबों संग अपने शहर से निकला। ट्रेन धीरे चलने लगी और दिल भारी हो गया। पीछे छूटता अपना घर आंखों में भर सा गया। माँ की वो नम आंखें अब भी याद आती थी, स्टेशन पर हाथ हिलाती धीरे धीरे रोती थी। पापा ने बस इतना बोला, खुद को कभी मत हाँ।
सुबह की हल्की रोशनी कमरे में फैल रही थी। खिड़की से आती ठंडी हवा पर्दों को हिला रही थी। और मैं आईने के सामने खड़ा था, काफी देर से खुद को देख रहा था। ना कोई जल्दबाजी थी, ना कोई आवाज, बस एक अजीब सी खामोशी थी। जैसे कोई मुझसे पूछ रहा हो, तू अब तक कहाँ खोया हुआ है? मैंने मुस्कुराने की कोशिश की, पर मुस्कान आधी रह गई। जैसे दिल ने साथ देने से इनकार कर दिया हो, और आँखों ने सच बोल दिया हो। कमरे में रखी घड़ी टिक टिक कर रही थी, हर साउंड जैसे याद दिला रहा था कि वक्त किसी का इंतजार नहीं करता, चाहे इंसान कितना भी थक जाए। मैंने खिड़की खोली, सड़क पर लोग भाग रहे थे। कोई स्कूल जा रहा था, कोई ऑफिस, कोई सपनों की तरफ। और मैं वहीं खड़ा था, जैसे किसी मोड़ पर रुक गया हूँ। जहाँ से आगे रास्ता तो है, पर दिशा समझ नहीं आती। कभी मैं भी ऐसे ही भागता था, हर चीज जल्दी चाहिए होती थी। हर सपना तुरंत पूरा करना चाहता था। पर अब मैं सिर्फ देखता हूँ। शायद मैं बदल गया हूँ, या शायद जिंदगी ने मुझे धीमा कर दिया है। मैंने चाय बनाई, और बालकनी में आकर बैठ गया। सूरज धीरे धीरे ऊपर आ रहा था, और आसमान हल्का सुनहरा हो रहा था। उस पल लगा जैसे हर नई सुबह एक मौका है, फिर से शुरू करने का, फिर से खुद को समझने का। मुझे याद आने लगे वो दिन, जब मैं छोटी छोटी बातों पर खुश हो जाता था। बारिश में भीगना, दोस्तों के साथ घूमना, और बिना वजह हंसना। अब वो सब कहीं पीछे रह गया है, जैसे कोई पुरानी तस्वीर हो, जिसे देख कर दिल तो भर आता है, पर वापस नहीं जाया जा सकता। मैंने बहुत लोगों को खोया है, कुछ धीरे धीरे दूर हो गए, कुछ अचानक बदल गए, और कुछ हमेशा के लिए चुप हो गए। हर बार लगा कि शायद मेरी ही गलती थी, पर अब समझ आता है, हर रिश्ता हमारे हाथ में नहीं होता। कुछ वक्त के साथ टूट जाती है। मैंने कॉफी का एक घूंट लिया, और दूर आसमां को देखा, बादल धीरे धीरे बह रहे थे, जैसे कोई कहानी आगे बढ़ रही हो। मुझे अब भी याद है, जब मैं हर चीज को कंट्रोल करना चाहता था, हर जवाब मेरे पास होना चाहिए था, हर चीज मेरी उम्मीद के मुताबिक। पर जिंदगी ने धीरे धीरे सिखाया कि सब कुछ हमारे हिसाब से नहीं चलता, और यही सच्चाई है। अब मैं चीजों को छोड़ना सीख रहा हूँ, लोगों को जार देना सीख रहा हूँ, और खुद को पकड़ना सीख रहा हूँ। कभी कभी अकेले बैठकर सोचता हूँ कि क्या मैं वही इंसान हूँ जो कभी सपनों से भरा हुआ था,
शायद दोनों ही सच है। मैंने नोटबुक खोली, जिस पर कुछ अधूरे विचार लिखे थे, कुछ सपने, कुछ डर और कुछ अनकहे शब्द। हर पन्ना जैसे एक छोटा सा हिस्सा था मेरे अंदर के टूटे और जुड़ते हुए इंसान का। मैंने लिखा, शायद मैं खोया नहीं हूँ, बस खुद को ढूंढ रहा हूँ। और उस लाइन के बाद कुछ देर तक कुछ भी नहीं लिखा। बाहर एक पक्षी उड़ता हुआ दिखा, और मुझे लगा कि शायद उड़ना भी एक कला है जो छोड़ देने से आती है। मैंने अब ये मान लिया है कि हर दिन अच्छा नहीं होता, पर हर दिन कुछ सिखाता जरूर है। और शायद यही जिंदगी है, एक सीखता हुआ सफर। दोपहर तक सूरज तेज हो गया था, कमरा हल्का गर्म लगने लगा था, और मैं अभी वहीं बैठा था। पर अंदर कुछ बदल चुका था। पहले जहाँ बेचैनी थी, अब वहाँ थोड़ी समझ थी, थोड़ा सुकून था और थोड़ा स्वीकार। मैंने फोन उठाया, पुराने मैसेज देखे, कुछ नाम अभी भी थे, पर अब कोई उम्मीद नहीं थी। मैंने फोन उठाया, पुराने मैसेज देखे, कुछ नाम अभी भी थे, पर अब कोई उम्मीद नहीं थी। मैंने फोन उठाया, शायद मैं खोया नहीं हूँ, बस खुद को ढूंढ रहा हूँ। और इस लाइन के बाद कुछ देर तक कुछ भी नहीं लिखा। बाहर एक पक्षी उड़ता हुआ दिखा, और मुझे लगा कि शायद उड़ना भी एक कला है जो छोड़ देने से आती है। मैंने अब ये मान लिया है कि हर दिन अच्छा नहीं होता, पर हर दिन कुछ सिखाता जरूर है। और शायद यही तेरे बिना ये दिल नहीं लगता, हर खुशी अधूरी सी लगती है। भीड़ में भी तन्हा रहता हूँ, अब दुनिया सुनी सी लगती है। तू जब मेरे पास हुआ करती थी, तो हर दिन त्योहार लगता था। तेरी हंसी सुनकर दिल को सुकून मिलता था। अब वही रास्ते वीरान है, वही मौसम उदास है, जहाँ कभी तेरे कदमों की आहट थी, अब सिर्फ खामोशियाँ हैं। तुझे याद है वो पहली मुलाकात हमारी, जब तूने पहली बार मेरा नाम धीरे से लिया था। उस एक पल में ना जाने क्या हो गया था मुझे, जैसे बरसों से सूखे दिल पर बारिश हो गई हो। तू धीरे धीरे मेरी आदत बन गई, तेरे बिना एक दिन भी अधूरा लगने लगा। सुबह तेरे मैसेज से शुरू होती थी, और रात तेरी आवाज पर खत्म। अब ना वो सुबह रही, ना वैसी रातें। मैंने तुझ में अपनी पूरी दुनिया देख ली थी, और तूने मुझे एक अधूरी कहानी बना दिया। तेरे बिना ये दिल नहीं लगता, हर धड़कन तेरा नाम लेती है।
मैं जितना तुझे भूलना चाहता हूँ, तू उतनी याद आती है। अब मैं रातों में देर तक जागता हूँ, तेरी पुरानी तस्वीरों को देख कर चुपचाप रोता हूँ। तेरे भेजे हुए मैसेज आज भी संभाल कर रखे हैं, जिनमें तूने लिखा था कभी छोड़ कर मत जाना। काश तूने भी अपनी बात निभाई होती। तेरे जाने के बाद मैंने खुद को बहुत समझाया, मगर दिल ने हर बार तेरा ही नाम लिया। मोहब्बत शायद ऐसी ही होती है, जिसे सबसे ज्यादा चाहो वही सबसे दूर चला जाता है। तू अब शायद किसी और के साथ खुश होगी, और मैं आज भी तेरे इंतजार में बैठा हूँ। तुझे पता है अब मुझे बारिश से डर लगता है, क्योंकि हर बूंद तेरी याद लेकर आती है। वो शामें याद आती है जब हम घंटों साथ बैठे रहते थे, बिना कुछ कहे भी सब समझ जाते थे। अब बातें बहुत है मगर सुनने वाला कोई नहीं। मैंने कई बार कोशिश की किसी और को चाहने की, मगर हर चेहरे में सिर्फ तू दिखाई दी। शायद कुछ लोग दिल से कभी नहीं जाते। तू मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत हिस्सा थी, और अब सबसे बड़ा दर्द भी। तेरे बिना ये दिल नहीं लगता, हर गीत अधूरा लगता है, हर मुस्कान झूठी लगती है, हर सपना टूटा हुआ लगता है। रात को जब सब सो जाते हैं मैं चुपके से रो लेता हूँ, क्योंकि कुछ दर्द किसी को बताए नहीं जाते। मैं आज भी उस रास्ते से गुजरता हूँ जहाँ हम साथ चला करते थे, मगर अब वहाँ सिर्फ मेरी परछाई होती है। तुझे याद है तू मुझे पागल कहती थी, और मैं हंसकर कहता था सिर्फ तुम्हारे लिए। अब वही बातें दिल को रुला देती हैं। तूने मुझे मोहब्बत करना सिखाया, और फिर उसी मोहब्बत में तन्हा छोड़ दिया। कभी कभी सोचता हूँ अगर तू वापस आ जाए तो क्या मैं फिर मुस्कुरा पाऊंगा, शायद क्योंकि मेरी हर खुशी अब भी तुझसे जुड़ी है। लोग कहते हैं वक्त सा बदल देता है, मगर वक्त ने सिर्फ तेरी कमी बढ़ाई है। अब ना किसी से दिल लगाने का मन करता है, ना किसी पर भरोसा करने का, क्योंकि जिस इंसान को सबसे ज्यादा अपना माना उसे ने सबसे ज्यादा तोड़ा। फिर भी अजीब बात ये है कि मैं आज भी तुझसे नफरत नहीं कर पाया। शायद सच्ची मोहब्बत नफरत करना जानती ही नहीं। मैं आज भी चांद को देख कर तेरा नाम लेता हूँ, जैसे तू कहीं ना कहीं अब भी मेरी है। तेरे बिना ये दिल नहीं लगता। तूने मुझे मोहब्बत करना सिखाया, और फिर उसी मोहब्बत में तन्हा छोड़ दिया।
कभी कभी सोचता हूँ कोई सपनों की खातिर अपनों से रिश्ता तोड़ रहा। चाय वाले की आवाजें धीरे धीरे गूंज रही थी और ठंडी रात की हवाएं चेहरों को छू रही थी। मैं भी खिड़की के पास अपना बैग लिए बैठा, कुछ अधूरे ख्वाबों सा अपने शहर से निकला। ट्रेन धीरे चलने लगी और दिल भारी हो गया। पीछे छूटता अपना घर आंखों में भर सा गया। माँ की वो नम आंखें अब भी याद आती थी। स्टेशन पर हाथ हिलाती धीरे धीरे रोती थी। पापा ने बस इतना बोला, खुद को कभी मत हारना। उनकी आवाज में छुपा डर दिल को बहुत सताता। ट्रेन की खिड़की से बाहर अंधेरा भाग रहा था और अंदर बैठा हर इंसान कुछ सोच रहा था। सामने वाली सीट पे एक बूढ़ा बाबा बैठे थे। हाथों में पुराना बैग और आंखों में सपने थे। उन्होंने मुस्कुरा कर पूछा, पहली बार जा रहे हो? मैंने हल्का सिर हिलाया और चुप सा रह गया। फिर वो धीरे से बोले, डरना मत इस सफर से। हर नया रास्ता इंसान को कुछ नया सिखाता है। उनकी छोटी सी बातें दिल को छू सी गई। मेरी सारी बेचैनियां थोड़ी कम हो गई। ऊपर वाली बर्थ पे एक छोटा बच्चा सोया। सपनों में मुस्कुराता जैसे उसने चांद को छू लिया। उसकी माँ धीरे धीरे उसके बाल सहलाती। खुद जागती रहती लेकिन उसको चैन से सुलाती। उस पल मुझे अपनी माँ बहुत ज्यादा याद आई। कैसे मेरी हर तकलीफ में वो सारी रात जग जाती। ट्रेन हर छोटी स्टेशन पे कुछ पल को रुकती थी। कुछ चेहरे उतर जाते, कुछ नई कहानी चढ़ती। एक लड़की कानों में धीमा गाना सुनती थी, लेकिन उसकी आंखों में थोड़ी उदासी रहती थी। शायद उसका भी कोई पीछे कहीं छूटा था, या फिर उसका सपना उससे थोड़ा रूठा था। रात और गहरी होती ही सब धीरे धीरे सोए। लेकिन मेरी आंखों में लाखों सवाल थे खोए। क्या सच में सपनों की खातिर घर छोड़ना पड़ता है? क्या हर बड़े इंसान का दिल पहले टूटता है? फिर ट्रेन की आवाजों में एक जवाब सा आया। जो डर से आगे निकले उसी ने इतिहास बनाया। सुबह की पहली धूप ने जब चेहरा छू लिया, पूरा आसमां जैसे सोने सा चमक गया। हर खेत दूर दूर तक बहुत खूबसूरत लगते। और छोटे छोटे गांव भी दिल के करीब लगते। एक स्टेशन पर बच्चे स्कूल जाते दिखते थे। उनके मासूम चेहरों में हम अपने दिन लिखते थे। बूढ़े बाबा करते वक्त मुझसे इतना कोने सपनों का पकड़ कर रखना। हालात
चाहे जैसे हो। मैंने मुस्कुरा कर उनको धीरे से सलाम किया, उनकी बातों को दिल में हमेशा के लिए रख लिया। अब ट्रेन शहर के अंदर धीरे धीरे आ रही थी, नई जिंदगी की हलचल मुझको पास बुला रही थी। ऊंची ऊंची बिल्डिंग थी और भागती सड़कें, हर इंसान जैसे अपनी मंजिल की ओर दौड़े। मैंने अपना बैग उठाया और नीचे उतर आया। दिल में थोड़ा डर था पर उम्मीदों को सजाया। शहर नया था लेकिन सपने वही पुराने थे, माँ की दुआओं वाले वो छोटे से तराने थे। मैंने खुद से वादा किया, कभी हार नहीं मानूंगा, चाहे कितनी मुश्किल हो फिर भी आगे जाऊंगा। क्योंकि हर लंबा सफर एक दिन पूरा होता। हर रोता हुआ इंसान फिर से हंसता होता। मैं भी खिड़की के पास अपना बैग लिए बैठा, कुछ अधूरे ख्वाबों संग अपने शहर से निकला। ट्रेन धीरे चलने लगी और दिल भारी हो गया। पीछे छूटता अपना घर आंखों में भर सा गया। माँ की वो नम आंखें अब भी याद आती थी, स्टेशन पर हाथ हिलाती धीरे धीरे रोती थी। पापा ने बस इतना बोला, खुद को कभी मत घा। कोई सपनों की खातिर अपनों से रिश्ता तोड़ रहा। चाय वाले की आवाजें धीरे धीरे गूंज रही थी और ठंडी रात की हवाएं चेहरों को छू रही थी। मैं भी खिड़की के पास अपना बैग लिए बैठा। कुछ अधूरे ख्वाबों सा अपने शहर से निकला। ट्रेन धीरे चलने लगी और दिल भारी हो गया। पीछे छूटता अपना घर आंखों में भर सा गया। माँ की वो नम आंखें अब भी याद आती थी, स्टेशन पर हाथ हिलाती धीरे धीरे रोती थी। पापा ने बस इतना बोला, खुद को कभी मत हारना। उनकी आवाज में छुपा डर दिल को बहुत सताता। ट्रेन की खिड़की से बाहर अंधेरा भाग रहा था और अंदर बैठा हर इंसान कुछ सोच रहा था। सामने वाली सीट पे एक बूढ़ा बाबा बैठे थे। हाथों में पुराना बैग और आंखों में सपने थे। उन्होंने मुस्कुरा कर पूछा, पहली बार जा रहे हो? मैंने हल्का सिर हिलाया और चुप सा रह गया। फिर वो धीरे से बोले, डरना मत इस सफर से, हर नया रास्ता इंसान को कुछ नया सिखाता है। उनकी छोटी सी बातें दिल को छू सी गई। मेरी सारी बेचैनियां थोड़ी कम हो गई। ऊपर वाली बर्थ पे एक छोटा बच्चा सोया। सपनों में मुस्कुराता जैसे उसने चांद को छू लिया। उसकी माँ धीरे धीरे उसके बाल सहलाती। खुद जागती रहती लेकिन उसको चैन से सुलाती।
ज्यादा याद आई। कैसे मेरी हर तकलीफ में वो सारी रात जग जाती। ट्रेन हर छोटी स्टेशन पे कुछ पल को रुकती थी। कुछ चेहरे उतर जाते, कुछ नई कहानी चढ़ती। एक लड़की कानों में धीमा गाना सुनती थी, लेकिन उसकी आंखों में थोड़ी उदासी रहती थी। शायद उसका भी कोई पीछे कहीं छूटा था, या फिर उसका सपना उससे थोड़ा रूठा था। रात और गहरी होती ही सब धीरे धीरे सोए, लेकिन मेरी आंखों में लाखों सवाल थे खोए। क्या सच में सपनों की खातिर घर छोड़ना पड़ता है? क्या हर बड़े इंसान का दिल पहले टूटता है? फिर ट्रेन की आवाजों में एक जवाब सा आया। जो डर से आगे निकले उसी ने इतिहास बनाया। सुबह की पहली धूप ने जब चेहरा छू लिया, पूरा आसमां जैसे सोने सा चमक गया। हर खेत दूर दूर तक बहुत खूबसूरत लगते, और छोटे छोटे गांव भी दिल के करीब लगते। एक स्टेशन पर बच्चे स्कूल जाते दिखते थे, उनके मासूम चेहरों में हम अपने दिन लिखते थे। बूढ़े बाबा करते वक्त मुझसे इतना कोने सपनों का पकड़ कर रखना। हालात चाहे जैसे हो, मैंने मुस्कुरा कर उनको धीरे से सलाम किया। उनकी बातों को दिल में हमेशा के लिए रख लिया। अब ट्रेन शहर के अंदर धीरे धीरे आ रही थी, नई जिंदगी की हलचल मुझको पास बुला रही थी। ऊंची ऊंची बिल्डिंग थी और भागती सड़कें, हर इंसान जैसे अपनी मंजिल की ओर दौड़े। मैंने अपना बैग उठाया और नीचे उतर आया। दिल में थोड़ा डर था पर उम्मीदों को सजाया। शहर नया था लेकिन सपने वही पुराने थे, माँ की दुआओं वाले वो छोटे से तराने थे। मैंने खुद से वादा किया, कभी हार नहीं मानूंगा, चाहे कितनी मुश्किल हो फिर भी आगे जाऊंगा। क्योंकि हर लंबा सफर एक दिन पूरा होता। हर रोता हुआ इंसान फिर से हंसता होता। मैं भी खिड़की के पास अपना बैग लिए बैठा, कुछ अधूरे ख्वाबों संग अपने शहर से निकला। ट्रेन धीरे चलने लगी और दिल भारी हो गया। पीछे छूटता अपना घर आंखों में भर सा गया। माँ की वो नम आंखें अब भी याद आती थी, स्टेशन पर हाथ हिलाती धीरे धीरे रोती थी। पापा ने बस इतना बोला, खुद को कभी मत घा। कोई सपनों की खातिर अपनों से रिश्ता तोड़ रहा। चाय वाले की आवाजें धीरे धीरे गूंज रही थी, और ठंडी रात की हवाएं चेहरों को छू रही थी। मैं भी खिड़की के पास अपना बैग लिए बैठा। कुछ अधूरे ख्वाबों सा अपने शहर से निकला। ट्रेन धीरे चलने लगी और दिल भारी हो गया।
पीछे छूटता अपना घर, आंखों में भर सा गया। माँ की वो नम आंखें अब भी याद आती थी। स्टेशन पर हाथ हिलाती, धीरे धीरे रोती थी। पापा ने बस इतना बोला, खुद को कभी मत हारना। उनकी आवाज में छुपा डर दिल को बहुत सताता। ट्रेन की खिड़की से बाहर अंधेरा भाग रहा था, और अंदर बैठा हर इंसान कुछ सोच रहा था। सामने वाली सीट पे एक बूढ़ा बाबा बैठे थे। हाथों में पुराना बैग और आंखों में सपने थे। उन्होंने मुस्कुरा कर पूछा, पहली बार जा रहे हो? मैंने हल्का सिर हिलाया और चुप सा रह गया। फिर वो धीरे से बोले, डरना मत इस सफर से। हर नया रास्ता इंसान को कुछ नया सिखाता है। उनकी छोटी सी बातें दिल को छू सी गई। मेरी सारी